इश्क मुश्क खांसी खुश्क हाँ खैर कौन मद पान हाँ अच्छा चीज छिपाई छिपे नहीं प्रकट होना दान अच्छा से अपने आप प्रकट हो मेरे पड़ जाओ दूसरे हाँ। अच्छा बी टाइम जी आजकल तो सुंदारा की दुकाना में भी मशीन बड़ी तकड़ी तकड़ी आ गई और आ गई। तो बी टाइम काम थे क्यों करता मतलब औजार वो तो यार एरन होती नीचे तो अच्छा सारा भट्टी होती हाँ पंखो लगा के फूंक मारता कोयला गालता रेल आला अच्छा अभी तपा तपा के मैं मारतो घना बिस लस्सी पकड़े रखतो अच्छा बे लुहार शारा कुट्टे करे बिया बिया कुड़ता थारा घण बाजेड़ा है चांदी पर बहुत ही सोने चांदी पर दोनों पर घण बाजता सोना तो क्या सोना तो थोड़ा सीधो गया हमको चांदी बात बटड़ी आती किले किले ही आज ये थे छोड़ रखिए इनको नाम के है एरन एरण। तो एरण यार गण में के एरण तो नीचे वेरिंग ऊपर मारे बा घणो है घणो है मोटो मोटो थोड़ियो जके ना पा कैस का दोनों पास है यहाँ हुए अच्छा अच्छा। अरे इंगो के नाम है सिल्ली अच्छा आ के काम आवे हाँ एरन साफ करने सुबह उठा पैर को साफ करने पड़े अच्छा आपका औजार हथियार सही करने खातिर और आ के चीज है हाँ डब्बी है खाली पड़ी है और अटैच को आ ई औजार को नाम के है रेजो रेजो ओ रेजो के काम आवे वो चांदी गाड़ के इमा डाली से डाली जा बेनाम दाढ़ी बच जाए अच्छा अच्छा रेजो नाम हुआ है ये तो छोटा आ गया पहले कटला बनाता मोटा होता है मैंने तो फिर हाँ ये पतली मशीना निकल जाता है आजकल तो हाँ मशीना में तो आ कुंडी फिर ओ पानी के काम में ले तो वो पानी चीज ठंडी करने अच्छा अगर दाल हाँ टूम टूम जो उजाड़नारो जो कौन तो साफ करनारो वो के प्रक्रिया होती वो रीठ रहने गरम करके हाँ अरे पानी बुरस हुई मरानी हाँ सब एकदम धागा में भर जा अच्छा अच्छा है पहले नमक और नसुदर को मसाला बना के गरम करके अरे हाँ बीच में उजला जा एकदम साफ हो जाता साफ हो जाती निवारियो काम हो कर तो के टूम निवारण आरो काम जो है वो ही करने लगे माँ जा हाँ अच्छा ये तरीकों काम होता तो कई बारी जी हाँ मैं यहाँ जिक्र सुनूं भाई टूम एक तो साफ करे के वो पानी के सुनारा हूँ बिके है के बिके राख बिके अच्छा राख भी बिके है आवड़ी के वो बिके हाँ मुंह मांगने पड़े पैसा अच्छा अच्छा माँ जा हाँ इंगे में कोई कण रह जा हर काम जवाब वगैरह अच्छा अच्छा। तो आज की लेके जावे राख बन के निवारिया निवारिया यानी बे फिर राख को शोधन और करे मैं करे मैं घर चले मांगो तो अच्छा अच्छा इन सोनो ही जाए चांदी जाए तांबो ही जाए पितली जाए माँ सो की हाँ मैं नैरो काट ले मन को कला है कोई अच्छा अच्छा यानी बा कला सुनारकन को नहीं को नहीं मारना बाबा का नहीं हुआ नहीं बड़ा बताओ मैं अच्छा आपने एरिया में यहाँ मतलब निवारण और काम करना लोग किता कहे बालगड़ी अब नॉर में 5-4 है और कोनी अच्छा अच्छा अठा कोनी और बी टाइम किता कौन था बी टाइम रेवाड़ी से आया करता फलोदी में आया करता मैं दूर में आया करता बड़ा जानता अच्छा दूर दूर वहां था अच्छा चांदी काम बहुत हो करतो चांदी ले जानता मैं ले जाओ कई बार तो बोरा भर बेचड़ी राख है बैठ जाए डूमड़ा ढूंढता मैं अच्छा अच्छा बड़ों में करके साफ आपके लिए जा रहा है हाँ आप गांव जाके करता के करता भगवान अच्छा अच्छा। तो सोने चांदी को मतलब बी टाइम को जो काम और ई टाइम को काम जो है इनमें क्या फर्क है इन फर्क तो बहुत है थोड़ा काम में ज्यादा रुपया बन जाए हाँ हाँ पहले घण बात था 2 आना तोड़ो ले करता कढ़ाई अच्छा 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 खडला बनाता 2 आना तोड़ो ले करता खोली अच्छा 2 आना को 1 तोड़ा ही कढ़ाई करता हाँ भाई 2 किला 2 किला चांदी गढ़ देंगो 2 आना तोड़ा कितना कर ले हाँ एक गम्मा में ओले छाने 2 नंबर में भी आता टूम उजाड़ लियो यहाँ करके लुगाइया ने ठग ले जानता बे तेजाब है बागने केमिकल है बेरो कौन मान नहीं अच्छा बड़ा पे घेर के मां सोनो उतारने पर हूँ हाँ अरे बेरो कौन पढ़ने हाँ बेच लिख जा हाँ मतलब पहली ओ गामा में इस तरीके को ठगी को काम भी चलता है ना कौन चले तो एक चीज आप बताओ एज का औजार टंग रहे है अंग के नाम है बताइयो
एक मिनट जी। ए औजार के काम गए ओ के काम गए? ओ कोई नाका लुका बनाता नहीं, नेवरिया लगाता घुगरिया। अच्छा वो नेप को है, कत्तियो नाम है। अच्छा ए जगह औजार थे ले रखे, एक मिनट आप बात करांगे इनके कवे ओ नाप को कत्तियो, नाप गो कतियो। इन के काम हों तो इन बस करके अंदाजो रही मैं भेजा बढ़िया वो नाका बना गोल गोल पे। अच्छा क्या चीज खतरनाक बनाई? मैं नेवरिया बनाता पहले, नेवरिया बना घुगरिया बांग लगाता। अच्छा और ई औजार को ए औजार अब को नहीं रहा नहीं है कौन है? नया आ गया मतलब? नया वो क्या चीज है? वही नेप को कत्तियो है। अच्छा नेप को कतियो है। दोस्तों पुराना औजार दिखाने लग रही हूँ मैं था। अच्छा वो स्प्रिंग का कत्तियो बजाय। अच्छा वो कोई विशेष टूम गणेश काम आवे के चीज में काम मान तो? तार काटना काम आता मतलब अपने आप यहाँ। अच्छा अच्छा तार कट जाए। और वो भी कतियो ही है? वही नेप को कत्तियो है। अच्छा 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 और वो वही सागे को है? नाप को कत्तियो, नाप को कतियो है। और वो वही नाप को कत्तियो टूटियो अठो। अच्छा वो टूट गयो मतलब। तो इंगे मां पहली जिया एक तो होगी एरण, एक हो गयो घण। हाँ सोने चांदी को। और जो है वो चांदी की जिया टूम बनाता जब में और औजार के काम आता जिया इनको नाम के बताए थे? रेजो। रेजो। और आज को है वो हो गयो कतियो। इया 5-10 औजार का नाम बताइयो। ए सारा कतिया ही है? कत्ती है। हाँ बताइयो औजारा का नाम कोई याद है? आजो तुझे नाम तो याद है कम भी है होता है। अच्छा और ओ के उन तो ओ कंटी बजाए। अच्छा कंटी मतलब सोने में तोलने की काम आती या सोना में? सोने के मां चांदी को छोटी चीज दबा मोटी को तुला। अच्छा अच्छा यानी भौतिक तुला हुए की न्यारी हुए नहीं सर? किसी बात की भौतिक तुला हुए इन नाम के भैया प्रॉपर? कांटो। कांटो का कांटी के तो इंग में कम कम कितो वजन तुल सके? कोई 300 ग्राम तुला फिर टूट जाए। अच्छा अच्छा 300 ग्राम ताई सही वजन बतावे। पहले 5-5 किलो का। हाँ तो ए तो होगी बात हाँ थारे धंधों संबंधित। हाँ और बताओ भी टाइम की किया किया लुगाइया या लोग गड़ान खातर आंता मांगो के हिसाब किताब हो तो मतलब? मैं घराना आनता मैं घर देता मैं बस हिसाब किताब आऊँ क्यों पीसा चलता पैसा दे देता है। अच्छा अच्छा चांदी लिया हो। अच्छा अच्छा मैं चांदी लिया जाए सरसों बदर सर अपन। हाँ हाँ आपने अठे गज का सुना रहे ज्यादा चांदी वगैरह कठू लेके आंता जी थोक में? सरसों सरसों सर से मोटो काम है वो बदर साहब मोटो बड़ो मारा याद आने बस वही हो। अच्छा अच्छा फिर कितने सामान लो तो शराब बहुत हो गया। हाँ। सरसा भी यानी शराब जका वे के चीज रखे? बस सोनो चांदी रखे। सोनो चांदी रखे। और गाँव में जका थे लोग गड़ता वे सुनार होता बस सुनार। और वे शराब बाणिया हुए। अच्छा शराब बाणिया। अब सुनार ही करने लगे शराब वगैरह। अच्छा है शराब को ले गया। हाँ खुल के बताओ थे यहाँ सुन को ना से मैं थारकनिया कोई इसी बात कौन पूछ के जावा जको मैं जानता या टूम गड़न लग जाओ और थारे रोड़ो पड़ जाए कोई आवे को टूम हेलो बेटा है ना? तो थे जो है वो चांदी को काम गए मां कितना साल तक काम करियो? 20 साल। और सागे खेती भी करेड़ी है? खेती कर दी सके। तो खेती और वो काम तो एक दूसरे के मतलब विपरीत काम है फिर कर लेता खेती? हाँ कर लेता बड़ो कोड हो खेत को भाई वो तो झुंझो और झुंझो काम है। जो काम हो। हाँ बस चोरिया खेत में चलता मैं तो ज्यादा का ज्यादा काम खेत में करतो हड़बान तो सूड़ काट तो अच्छा क्या भाखड़ी पाड़ लेने तो। अच्छा अच्छा डांगर डोर भी रखा? डांगर आता डांगर चला लेने तो। अच्छा अच्छा डांगर रोटी पाड़ता। पडेड़ा भी हो गए थोड़ा मोटा? कितना पडेड़ा? 5। अच्छा अच्छा तो भी टाइम अठे गांव में स्कूल हो तो के वो 5 में खुले पहल पोते। अच्छा तरकी दादरी में मास्टर आए राम प्रसाद। अच्छा। पहल पोत वो धक्का ले गयो। हाँ। थोड़ा न पढ़ाओ। हाँ हाँ मैं जानता ही कोई पढ़ाई किए हुआ है। अच्छा थारे सागे किता मतलब भी टाइम पढ़ता छोरा छोरा? तो छोरी कौन सी एक ही छोरा छोरा सब छोरियां कौन पढ़ा? बिल्कुल ही कौन छोरी। अच्छा अच्छा छोरा तो है 60-70 छोरा ला 100 ला। अच्छा अच्छा फिर पहली दूसरी तीसरी चौथी यहाँ। हाँ तो नौकरी नाकरी उचर सो को नहीं हो गए भी टाइम? जानता ही कोनी थे 5 पढ़ेड़ा हो गए। हाँ।
अंग्रेजी लागती को नहीं बेटा? है छठी में लाती गई जी। अच्छा अच्छा। तो स्कूल की कोई थारी बात बताओ, 5 साल तक की स्कूल में जिया थे गया तो थारे सगे पढ़ेड़ा कोई नौकरी लग गया या मतलब कोई बताओ बात? पर नौकरी कौन लग जाएगी? जब 5 ऊपर जगह को किन्ने जाओ नौर जाओ तो 8 लाख बढ़ेगा। अच्छा भाई को नहीं उल्टा करने। हाँ स्कूल को नहीं हो फेफड़ा जाओ 5 कोस पड़ा कर लो पगार। हाँ सारी जगह नहीं। हाँ 5 जानो रहना कमरों को नहीं मिले, कमरों ले जाते पीसा को नहीं उठता। हाँ हाँ हाँ। तो पीसो नाम तो चीज ही को नहीं। अच्छा अच्छा। बारह हाँ। मास्टर मुस्टर कूटता भी के स्कूल के में? राम प्रसाद कूट तो बैठा हूँ। लठाऊं? कोई बात बताओ स्कूल की थारे जीवन की कभी मतलब कुटी जेड़ा हो तो और थारे नहीं थाने तो कोई नहीं थारे सहपाठियां की कोई बात ना बताओ। मियां मार जन तो कोई। अच्छा अच्छा। एक जाल पूनी हो अभी बाबा भी कुटियो। हाँ ते दिल्लो सारी पड़तो। हाँ। बोले जाल में कुटियो बोला कुटियो कुकुर कुटियो। कह रहे कर मास्टर जी ने रोटी खाने उठ जाते थे बताऊं। तो मास्टर कमरा कम स्कूल में माई तो रोटी खाने गए थे। बोली गए बता दे। बोली लेना तो तुम लेना लेकिन यहाँ अरे बड़े सारी था बोली एक तो यहाँ मरी अरे तो लो रोयो तो पिपड़ा पता बाजा मास्टर बाज गए। बोले क्या हुआ वो मास्टर ने दुनिया बदल लागे बताए। जाने की ना मास्टर आपने हंसी आई बोले मास्टर ने दुनिया बदल लागे मेरे बापे फिर मारी याद बताया भी नहीं हमारे। अच्छा अच्छा। आजकल का टाबर जिया बस गए माँ बारने आगे चढ़ के जाओ और पाछा बारने आगे ही उतर जाए तो थे कितनी दूर स्कूल हो क्यों कर जानता? मैं एक धोड़न तो बोल रही हूँ सिमेटो मैं एक पट्टी उड़ती एक बर्तन उड़तो एक गुदड़ी उड़ती बगाल के स्कूल है कोई वो। हाँ थोड़ी दूर कितनी दूर उड़ जाता पगाई गुदड़ी बिछाई मारी बैठ जाता। हाँ। अच्छा पानी पूनी स्कूल में होता कि पीने को कैसा आगे लेके जानता? पानी पीने तो अच्छा गड़िया होता। अच्छा आजकल ले जा सके बोतल गड़िया में कोई भेंट बांट मानता या मतलब सारा सगे ही पीता? भेंट बांधता। अच्छा अच्छा। भी टाइम ताई भेंट पड़ी भेंट सकली। अच्छा। और बिंग सगे जी आप थे पहली कच्ची क्लास में गया तो ड्रेस डारेस लागती सीधा ही मैल का कुर्तिया कछड़ी पहनने वो माने पगा। अच्छा अच्छा। जूतिया पीछा को नहीं उड़ता। हाँ हाँ। पजामा पीछा को नहीं उड़ता। हाँ। कछड़ी जोड़ता को नहीं पाट जाएगी धोना। अरे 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 मतलब कछड़ी ये बात खातर कोई नहीं धोता भाई पाट जाएगी। तो मैं साहब जुग आज को ठीक है पहले ठीक हो? बड़ी बड़ी मौज हुई है तो। अच्छा अच्छा। पहले 1 साल मेरे मामू रहे इलाहाबाद। हाँ। मैं तंगी में पीसा रहना जानता 20-50 रुपया। हाँ। मैं पीसना लाता बारना मेरी टिकट लगाती आधी 6 आना। हाँ। जो बोले काशी निकाल देंगे पीसा लेने लगे। हाँ। 8 टिकट मामू कटाई दोगे। हाँ हाँ। तो दे मेरे माँ का चौनी है गवाना तो 2 दिन बैठे रहा। हाँ। फिर 2 दिन मैंने कबाड़ी। हाँ। फिर मैंने गालियो रामगढ़ जा तो टिकट डाली इलाहाबाद की। हाँ। इलाहाबाद नाम ले गए इलाहाबाद खड़ियाल कौन पर खड़ियाल करता। अच्छा इलाहाबाद वो नाम पहले खड़ियाल खड़ियाल। हाँ। मैं ले लिया मैं पढ़ तो ही। हाँ। मैं गए बाबूजी टिकट दिवा दी इलाहाबाद की। हाँ। तो बोली मेरी माँ कहो क्या वो बहुत बुझो मोटो बहुत है। हाँ। टिकट लगे पूरी थी तू कहती हमारे भैंस बहुत है मैं दूध पीऊँगा। हाँ। तो मैंने बड़ी बड़ी बात की मम्मी ने तू यार छाना को नहीं बारह लगा तेरा। मैं कह हमारे भैंस बहुत है बाबूजी। हाँ। दूध पीने लगूँ मोटो। हाँ बिया तकड़ा ताजा मगर उम्र कम है क्या? बाबू लाई हंसी बोल रहा काट कुट मियाँ जाए जानता आंटी हो तो मामू दे तो 150 रुपया। हाँ। मैं पजामा नाड़िया में बांध के दिन तो गुंजन गए में सीम के दिन था। हाँ। या टिकट में आई गाड़ी कटाई दे जन तो। हाँ। फिर रावण फिर गया जनता। अच्छा अच्छा इया भी कदी होड़ी है भाई गाड़ी में नींद आ गई आगे टिप गया हो या कदी जेब कट गई है ना कौन एडी है जेब जा कौन बड़ी रुपया नहीं आधी ही रख तो भी ऊपर ही रखता यहाँ बैठ जाओ हालता कोई मतलब। फिर स्कूल के मां जिया कोई गीत गात भी गाता के थे या कोई मतलब थारे सागारा कोई गीत गाता या कौन गाता के मतलब स्कूल में पढ़ाई के अलावा के खेल होता? खेल हाई कौन बिल्कुल। अच्छा बिल्कुल खेल कौन यार
स्कूल में कौन खिलाता? टाबरन सजा क्या दे होता? टाबरन मतलब सजा देने हो के तरीको? सजा टाबरन ने कान पकड़ा था बुड्ढो के। अच्छा, मुर्गो बना के? मुर्गो पकड़ा था, कान पकड़ के। अच्छा अच्छा, हाई सजा है बस। और बिंग अलावा मतलब कोई सजा को नहीं? कोई सजा को। अच्छा, दूध दाद भी मंगवाता के करे? दूध मंगाता, थेपड़ी मंगाता। हाँ हाँ, मास्टर जिमाना पड़तो। अच्छा, आज नहीं तो चले भी साथ ढिलो है के? हाँ है। हाँ, नहीं तो चले तो है। हाँ हाँ, वो घरे कर तो आज मास्टर जी बनाओ। कोई नहीं खीर आंदा। अच्छा अच्छा, मुश्किल पर भोजन को नहीं तो। हाँ हाँ, चावड़ा कमी की माटो के दुआई। अच्छा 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 अच्छा, आटो ठोक देती। हाँ। अच्छा, खेती की बात ना बताओ। क्यूकर क्यूकर तो काम करता सावणी हाड़ी गो के मतलब खास बात ही भी टाइम में बताओ। पहल पोते मैं खेती करने लग गया 12 साल। अच्छा, मैं की जानता ही कोनी। अच्छा अच्छा, हमारे मेरे मामो देखियो सांड है। हाँ, कह लो तर जमीन है 100 बीघा, जमीन 100 बीघा है। हाँ, जमीन बाल और भी दाना हो जाएगा। हम्म, मैं जमा तंगा, अच्छा, बहुत तंगा। हाँ, फिर इंदिराज बामण है पढ़ लिखा को। है नहीं, सोन गोर हाँ, है बारा पड़ोसी है खेत का। अच्छा आन कहो मो लड़को बाजार नहीं, वो लड़ मांगे ले आओ। अच्छा, नथु गुजारे वड़ ले गया मांगे। हाँ वो वड़े मो हाँ बन चांगल पटिया से जाके दिया माने। हाँ, अरे मैं 12 किलो बाजरी बीजी। अच्छा, 12 किलो में बाजरी बीजी? हाँ हाँ, और खेत बंद लो 100। अच्छा अच्छा जे बाकी सुई जमीन भी मंदिर कौन है तो बाजार से मैं काट दिया अच्छी दान था। हाँ, इंदिराज के पड़ोसी हमें जमा चिप्सा लगो। हाँ, फिर बाजरी आगे के बिला थी। मैं होया बोल निनाण काट लोगा। हाँ, कशिया ले गया मांगेगा सामान की हो ही को नहीं। निनाण काट्यो। निनाण में 4-5 जना की दे लगे। 2 दिन काट दिया। दादा दादो करता दादा 2 दिन काट दी ना। कह तो बुढ़ मार दो। वो किए हुआ है भाई बता गयो मैं कशिया चर्चा बुढ़ा मारोगा। तो मैं लागे मी बड़ो फेर पड़ो मैं बहादुर सोमण। वाह जी वाह, पहल पोती है हमारे सोमण बाजी देखड़ी को नहीं। मो दादा सोमण बाजी होगी मन कड़ा आगे मुठा में घरे गिरा दी मारे। फिर सेव शामी हो मारे बोलो के हंस कर ले ठुंडिया कटाओ मारे कौन आवे कथार बजे आवांगे। तो मैं घी ले इन्ने मैंने मोल 7 रुपया शेर घी उन तो। अच्छा, वो घी ले आगे 5 किलो ठुंडिया कटा गया बोला कटा जाऊंगा। हाँ, ठुंडिया क्या होता? झटका का। अच्छा, झटका कटा तो ठीक है। बड़ा जाना लो तो फिर सुल्तान टूलो वो ढोल ले गयो मन बजाया और ठुंडिया काट दिया था बोला मैं ले गया शिरो बना के मन खुआए। और फिर कड़ी हाड़ी ठुंडिया काटी फिर मन भेड़ा कर दिया। फिर भी पाड़ करी। पाड़ हड़ अलग होन तो पात लगा के करता पाड़ ने। फिर रंदा को नहीं होता। फिर मैं भूलटों तो जान तो मैं बहुत वर्षा पहली। दाना कितना होता? फिर कसिया काटता फुट हुई फिर बुलटी कूड़ी लगाए करता। अच्छा अच्छा, थे कितनी साल की उम्र के मां खेती करी पहली बहुत? मैं साले 15 बोलो बस। 15 साल का थे सागे तो खेती करने लग गया। और सागे चांदी को काम करता। वो घर मारता मैं तो घणो भाई का तो काम तो मैं घर मारता और की को नहीं आन तो। और बी टाइम की है बा के टूम बनाता थे? कटला नेवरिया छलकड़िया आवड़िया कहता पत्ती है ज्यादा साल थे टाड। अच्छा अच्छा, है चांदी तुम 5 किलो चांदी के लिए करते। नौकरी की मन में कौन आई पढ़ने के बाद में या कोई प्रयास करियो? प्रयास में करे मारे पहल पोत गांव में कागज आटा मार कर। अच्छा, लबड़ी छू मैं। अच्छा, है बोरानी छू। तो मारे बिस ने सामान ले मिले बैठे वो डा खड़ो। अच्छा, जब बिन बंद करना और खोलना वो काम है मैं करने लग गयो। इतने काम दिन के आगे बंद कर दूं सामने ले खोल दूं वो डा क्यों बांटिया। तो मैं लड़बा के आया और वो मैं बंद कराओ। अच्छा,
अपनी आगे अफसर हाँ तो चिमनी हो करती हाँ तपा के गोड़ गोड़ होती है हाँ बिन शील लगाता लगान तो चपड़ी मेल गई हम्म तो मैं तपा के मैंने गोड़ लंबती ने ये सील लगा और ये हमारे नहीं पुतली बांध के हाँ तो बड़े मेरे थापी लगाई अच्छा बोले तो आज पक्को कर दूं हाँ अच्छा मेरे हाथ की बात है हाँ वो अब से उठो याद ही कोई बात हाँ मैं पक्को में कौन हूँ हाँ क्यों नंदे जवान बेटा दही रोटियों खावार खेता मरार बिना फूंक मारार मैं तो खोखा खावार बड़े बहुत जना काटा बोले रात ना ठही रहे फिर मेरे वो हाँ वो छिपे जाए फिर जाके ना गुजरो हाँ रोटी पानी खाए सो बोले चल पक्को कर मेरे तो कलम ही लागनी यार हाँ अच्छे लोग पूछेगा तो फिर हाँ मैं खोल ला गया नौकरी हाँ फौज फाज में है किन्नी कौन गए मैं वो घरे बैठी नौकरी देना रहा हूँ तो कौन ली मैं हाँ बे टाइम लोगों को कम रुझान क्यों हो नौकरियां के खातर वो बेरो कौन क्यों कोई नौकरी नाम कौन ले तो बस उठा खेत गया बस कोई डांगर चलावा है कोई रोटी पाड़ा है कोई सूट काटा है कोई अड़सोट करे है हाँ कोई हड़बाव है अड़सोट क्या होती भाई सूट ने काट के भेड़ो करना नाम अड़सोटो अच्छा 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 मैं कुड़ी लगा के लगाता चिल्लो अच्छा अच्छा लाहौर से कोई तो अड़सोट बहुत होता वही झाड़कार बहुत झाड़ बहुत होता इश्क मुश्क खांसी खुश्क हाँ खैर कौन मद पान हाँ हर छह चीज छिपाई छिपे नहीं प्रकट होना दान अच्छे से अपने आप प्रकट हुई मेरे पड़ जाओ दूसरे हाँ दो चीज एक ही बटाऊ आयो हाँ बनाए घरे बुझो के सोचा घरे कौन है माँ है कि बाबो खेत गए कथी आओ का ताड़ करो तो तड़काओ हर होड़ा होती बाजाओ बटाओ मन ताड़ होना चाहिए तेरी माँ का एक ही नाड़ पड़ा जाने खबर ले एक की नाड़ पकड़े जो हजारा की खबर ले हाँ बटाओ चौको मैंने के वो बोले थोड़ी मैं समझो कोई बात नहीं तू का ताड़ करो तो तड़काओ घोड़ा होती बाजाओ हाँ का कोयला बुझान गए वो यार भाई छिड़कता ले साल बड़ो राम ठेठ से छिड़कता फिर बुझाओ फिर बाजाओ फिर बुझाओ हाँ जचगी फिर के एक ही नाड़ पर जाने खबर ले मेरे मार अंदर चावल है लोग देखा पिच पिच कर गया हाँ एक की खबर ले है जो हजारा को ठा पड़े भी सीजे बोल सीजे हाँ क्या बात है अरे बुढ़ो आदमी को काम का नहीं हाँ इधर थोड़ा नाव लियो हाँ मैं सगो बोले थोड़ा कोई बात बता बोले मैं जानता हूँ क्या जानू बात कर ना खेल की तो बताता है हाँ बोले मैं की को जानूंगा बोले एक बात जरूर बता तुम्हें बोलो के ताऊ के घरे पड़ते खगारो करना चाहिए की के घर जाओ थे कौन घर से जमाएगी भी घर पड़ते अपने करो खकारो यहाँ अरे छोरी ना हो आंगना में छोरी खड़ी भजियान बाबू आ गयो खंगारो समझ गई माँ बड़ी हवा पैरी बाहर ना बोल बापा खंगारो कौन कहो थे कदी आते खंगारो कौन करो कहे छोरो आयो मन के घरे पड़ते खंगारो करना चाहिए किंगे घरे बताओ थे बोले मैं छोरे साथ ब्याह कराऊंगा मैं बोले बड़ी ब्याह हाँ तो बहुत सुसर बड़ा समझदार है मैं हवाई ऊपर आ जाओ तो बहुत शर्मा और मन ये बात है बड़ी तकड़ी बात बताई है खंखार आ रही तो दोस्तों काम की गुर्बत में आज आप काशी राम जी मिलिया और काशी राम जी बड़ा बातेरी है मगर आज की तो है मंगतू राम जी रे दोनों बैठी करना भाईड़ा आ सोचो जाने विनोद की अंकरू आगे ले जाओ हमारे घर की जो दब गया थोड़ा असली बात बता कौन पाया आज ठीक है तो एक दिन आने बटे पर लिख के बुला गए और बाद के मैं और पूछांगा भाई इतना टोटका याद आएंगे के कमाल है फिर इतनी तकड़ी तकड़ी बात के मैं बैठ जाऊं आज देख के 2-2 5-5 घंटा हमारी बात नहीं मड़े को नहीं आंख ने इतनी साखी है इतनी आडी है इतना जो है वो मतलब उल्ट पास यार इसी सी चीज है कि बंग मां अपने लोक को एक बहुत बड़ो खजानो है फिर भी कुछ एक चीजें आप पूछी वो कार्यक्रम थाने किया लाग्यो थे कमेंट करके बताइयो कार्यक्रम ने ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करियो इन दौरान मारे मुंह से अगर कोई गलत बात कोई टप्पो निकल गयो है तो माफी चाहूंगा गाम की गुर्बत लगातार देखता रहो बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया थारो भी बहुत बहुत धन्यवाद
कि काशीराम जी ने भूखा शायद रोटी को ना, मैं पहले ही छेड़ लिया यार भूखा ही बात को नहीं तो बात ही नहीं याद को नहीं आवे कोई बात याद को नहीं आवे हाँ, कोई बात नहीं ठीक है तो फिर ये पूरा खुर्जी हो गया ओ अब पूरा है मैं तो यहाँ कर गया हूँ वो आज बता देगा वे सारी बात नहीं फिर तो मैंने की काटी है तो कौन की ऐसी बात चलड़ी बात में आ जाए हाँ चालड़ी बात में जाना बोल चलो ना ठीक है और